एक काला कौवा आ जाता है। चिड़िया, ये सेब का पेड़ मेरा है और तुमने बिना मेरी इजाजत के यहाँ से फल कैसे तोड़े? कौवे भैया, ये सेब का पेड़ सभी पंछियों के लिए है और यहाँ से फल तोड़ने के लिए मुझे किसी की इजाजत की जरूरत नहीं है। चिड़िया, ये सेब मुझे वापस कर दो। मैं यहाँ से किसी भी पंछी को फल नहीं तोड़ने देता हूँ। तभी वहाँ कबूतर आ जाता है। तुम चिड़िया को यहाँ से फल ले जाने से नहीं रोक सकते। जंगल के पेड़ों पर सभी पंछियों का हक है और वो जब चाहे तब यहाँ से फल तोड़ सकते हैं। फिर चिड़िया अपनी टोकरी उठाती है और अनार लेने के लिए आगे चली जाती है। सामने एक पेड़ पर बैठा हुआ तोता मजे से लाल अनार खा रहा था। चिड़िया तोते के पास जाकर उससे पूछती है, तोते भैया, मैं यहाँ अनार का फल लेने आई हूँ। क्या तुम मुझे बता सकते हो कि अनार का फल कहाँ मिलेगा? चिड़िया बहन, मेरे पास 2 अनार के फल हैं। अगर तुम चाहो तो मुझसे 1 अनार ले सकती हो। आपने तो मेरा काम ही आसान कर दिया। फिर तोता चिड़िया को 1 अनार का फल दे देता है। चिड़िया बहन, मेरा घर पास में ही है। अगर तुम चाहो तो बारिश के रुकने तक मेरे घर में रह सकती हो। तोते भैया, ये गर्मियों की बारिश है और ऐसी बारिश में उड़ने में बहुत मजा आता है। आप चिंता न करें, मैं अपने घर चली जाऊंगी। फिर चिड़िया अपने फलों की टोकरी लेकर घर वापस उड़ती है। चिड़िया फल लेकर अपने घर पहुंच जाती है और बच्चे अपनी माँ को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। बच्चों, अब आप जल्दी से ये फल काट लो और तब तक मैं रसोई में जाकर कढ़ाई चढ़ा देती हूँ। फिर बच्चे रसोई में जाकर वो फल साफ करने लगते हैं। लालू जी, ये खाने की खुशबू कहाँ से आ रही है? लाली, ये खुशबू तो चिड़िया के घर से आ रही है। लालू जी, चलो हम चिड़िया से पूछकर आते हैं कि वो क्या बना रही है। फिर लालू और लाली चिड़िया के घर चले जाते हैं। वो दोनों खिड़की से बैठकर देखने लगते हैं। चिड़िया बहन, तुम ऐसा क्या बना रही हो जिसकी खुशबू हमारे घर तक जा रही है? तुम दोनों यहाँ से भाग जाओ। मैं अपने बच्चों के लिए मीठे फलों का हलवा बना रही हूँ। चिड़िया बहन, हलवे का सुनकर हमारे मुंह में पानी आ रहा है। प्लीज हमें थोड़ा सा हलवा दे दो। ऐसा कहकर लालू अपना पंख आगे करता है और चिड़िया जलती हुई लकड़ी लालू के पंख पर लगा देती है। लाली, मुझे बचाओ, चिड़िया ने मेरे पंख में आग लगा दी है। फिर लालू और लाली वहाँ से भाग जाते हैं। ये देखकर चिड़िया के दोनों बच्चे हंसे जा रहे थे। चिड़िया मीठे फलों का हलवा बना लेती है। फिर वो सब मजे से मीठा हलवा खाते हैं और बारिश के मौसम का मजा लेते हैं।